खोलते हैं अपना अगला पैकेट और देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। मैं समझ के खोल रहा हूँ क्योंकि गाइस इसमें कुछ भी निकल रहा है, कुछ कट गया मुझसे तो फिर क्या होगा, भैंस की पूंछ कट जाएगी और मुझसे नाराज हो जाएगी। कुछ नहीं। वाह गाइस, वाह वाह, इसमें भी दो अपने पास मस्त करारे 50-50 के दो नकली नोट निकले हैं। साथ में निकली है गन, ये चॉकलेट। तो गन को अपन खोल लेते हैं और कैसे काम करती है वो आपको दिखा देते हैं गाइस। वैसे तो हर कोई खेला हुआ इस गन से बचपन में, 5 रुपए की आती थी ये और 5 रुपए के पैकेट में इतना सब चीज मिल रहा है। वाह, ये देखिए गाइस, लगा, बहुत दमदार गन है गाइस। तो ये अपनी निकली है गन, इसे रख देते हैं।